पापा, तेरा भैया, तेरा चाचा, तेरा दादा, तेरी नानी, तेरी जमुना नगर वाली मम्मी, तुम तो सेक लगे। पारा इतना हाई हुआ कि थर्मामीटर टूट गया, सैया जी का टपक टपक के हाय पसीना छूट। ओ लगती लाहौर दिया, जिसे हिसाब न हंस दिया, ओ लगती पंजाब दिया, जिसे हिसाब न तक दिया। जिस राह भी जाऊं, तुझको ही चाहूं, हमरा अब से मेरा तू याद आ रहा है, तेरा प्यार। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अगर आप देख रहे हैं डिजिटल सोल स्टडीज के अंदर मैं Realme 5i ये जो स्मार्टफोन है इसका साउंड टेस्ट करने जा रहा हूँ, स्पीकर टेस्ट, ऑडियो टेस्ट सब कुछ होगा। उसके साथ इसका जो इंटरनल माइक यहाँ पे दिया गया है इसका भी टेस्ट होगा। तो सब कुछ जानने के लिए वीडियो को देखते रहिए। और इस वीडियो के अंदर मैं आप में से किसी की कमेंट को सबसे ऊपर टॉप पे करने वाला हूँ पिन, तो एक लाइक के साथ कॉमेंट जरूर कर देना। Just doesn't seem like me, making it look like I'm fine. I'm fine. You think that you're under my skin. I just wanna wake up in my bed alone. Oh no, I don't wanna be tucked in someone else's arms. I will close my door 'cause I need my time. Wanna speak so loud even though I hide. Now I'm so tired of hearing all your stories about the drunk nights, bragging and the glory. You're such a nice guy when you're not just talking about yourself and the way of how you dwell. I get it. Funhouse active, king of the palace, rubber like Malcolm, ball up fist in the air to the flashlight. Yeah. Hands up in the air, they gun me down. I keep it on it, they crunching the numbers, I'm getting wild. Young nigga got a fetish for success. If I ain't next, then I just leave impression. Next to rain on the window pane, puffy plain Jane. Let them second guess me, wanna cop the Porsche with the pores in the skin. तेरी मम्मी, तेरे पापा, तेरा भैया, तेरा चाचा, तेरा दादा, तेरी नानी, तेरी जमुना नगर वाली मम्मी, तुम तो सेक लगे। पारा इतना हाई हुआ कि थर्मामीटर टूट गया, सैया जी का टपक टपक के हाय पसीना छूट। ओ लगती लाहौर दिया, जिसे हिसाब न हंस दिया, ओ लगती पंजाब दिया, जिसे हिसाब न तक दिया। जिस राह भी जाऊं, तुझको ही चाहूं, हमरा अब से मेरा तू छाया तेरे नाम ने यार सुदूर बैठार पहाड़ बैठार याद आ रहा है, तेरा प्यार। तो अभी इसके अंदर जो इंटरनल साउंड रिकॉर्डर दिया गया है इससे एक साउंड रिकॉर्ड करके देखते हैं किस तरीके का साउंड क्वालिटी ये रिकॉर्ड कर पाता है। तो ये जो साउंड आप सुन रहे हैं ये मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ Realme 5i के इंटरनल माइक से। तो देखते हैं इसका साउंड क्वालिटी हमें कैसे सुनने को मिलता है। तो ये जो साउंड आप सुन रहे हैं ये मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ Realme 5i के इंटरनल माइक से। तो देखते हैं इसका साउंड क्वालिटी हमें कैसे सुनने को मिलता है। और एक बार सुन लेते हैं। तो ये जो साउंड आप सुन रहे हैं ये मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ Realme 5i के इंटरनल माइक से। तो देखते हैं इसका साउंड क्वालिटी हमें कैसे सुनने को मिलता है। और ये पे इंटरनल रिकॉर्डर के अंदर हमें कोई सेटिंग्स का ऑप्शन ये पे हमें देखने को नहीं मिल रहा है। जस्ट ये पे रिकॉर्डर का ऑप्शन है, जस्ट ये पे आप रिकॉर्ड कर सकते हैं। उसके अलावा कोई भी सेटिंग्स आप ये पे एडजस्ट नहीं कर सकते। अब साउंड क्वालिटी की बात करूं तो मैक्सिमम डेसिबल जैसे आपने देखा 75.2 डेसिबल तक चला गया, जो बहुत ही ज्यादा लाउड है। लाउडनेस के मामले में यहाँ पे आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है, बहुत ही बढ़िया तरीका लाउड साउंड यहाँ पे आपको सुनने को मिल जाएगा। नेक्स्ट बेस आप उतना ज्यादा एक्सपेक्ट मत करिए, प्राइस के हिसाब से ठीक ठाक बेस यहाँ पे दिया गया, थोड़ा सा कम है बट ठीक ठाक बैलेंस क्वालिटी का बेस ये पे आपको सुनने को मिल जाएगा। नेक्स्ट ट्रिबल थोड़ा सा ज़्यादा है, बेस की हिसाब से अगर मैं कंपेयर करूँ तो ट्रिबल ये पे थोड़ा सा ज़्यादा दिया गया है। एंड वोकल बहुत ही क्लियर क्रिस्टल ये पे हमें सुनने को मिल रहा है। तो ओवरऑल साउंड क्वालिटी बात करूँ तो ट्रिबल ये पे थोड़ा सा ज़्यादा है एंड बेस थोड़ा सा कम है।
इस तरीके का साउंड क्वालिटी आपको बहुत ही लाउडनेस साउंड क्वालिटी आपको सुनने को मिल जाएगा। अब माइक्रोफोन की साउंड क्वालिटी की बात करूं तो बहुत ही स्टैंडर्ड क्वालिटी का साउंड क्वालिटी आप रिकॉर्ड कर सकते हैं। नॉइस वगैरह बहुत ही बड़ी तरीके से रिडक्शन कर देता है, बट ये पे इको मेरे घर पे थोड़ा सा कम ही है, बट ये पे इको थोड़ा सा ज्यादा लगा। बट ओवरऑल आप एक नॉर्मल क्लियर क्रिस्टल स्टैंडर्ड क्वालिटी का साउंड यहाँ पे आप रिकॉर्ड कर सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं Realme 5i के साथ Honor 9X का कंपेयर करूं साउंड टेस्ट में, तो नीचे कमेंट करके बताइए। मैं ऑब्वियसली देखना चाहूंगा किसका साउंड क्वालिटी कैसा है।